नमो नमः मित्रों। आज हम लेकर आए हैं सूखी खांसी मुद्रा विधि। इस मुद्रा को बनाने के लिए सबसे पहले अंगूठे की जड़ में अनामिका उंगली को लगाकर सूर्य मुद्रा बनाएं। इसके बाद कनिष्ठा एवं मध्यमा को अंगूठे के सिरे से मिलाकर इंद्र मुद्रा व आकाश मुद्रा एक साथ बना लें। तर्जनी उंगली को सीधा ही रखना है। यही सूखी खांसी मुद्रा होती है। अवधि आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। लगभग 30 मिनट करना उपयोगी होगा। लाभ। सूखी खांसी मुद्रा का लाभ क्रमांक 1। इस मुद्रा में सूर्य मुद्रा लगाने से शरीर में उष्णता बढ़ती है एवं इंद्र मुद्रा लगाने से जल तत्व बढ़ता है। अतः गर्मी व नमी एक साथ होने से वाष्प उत्पन्न होती है। इसके परिणाम से गले को आराम मिलता है। लाभ क्रमांक 2। गले में सूजन के समय गले में रक्त स्थान अर्थात आकाश तत्व की कमी हो जाती है। इस कारण सूखी खांसी उठती है और दमा उठने लगता है। लाभ क्रमांक 3। इस मुद्रा में आकाश मुद्रा, सूर्य मुद्रा और इंद्र मुद्रा एक साथ लगाने से गले को राहत मिलती है। अन्य उपचार। पिसी हुई हल्दी एवं शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार चाटने से भी सूखी खांसी ठीक होती है। गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारा करने से लाभ मिलता है। सेंधा नमक का प्रयोग करें। छोटी चम्मच से आधा चम्मच से भी थोड़ा कम हल्दी लें और उतना ही शहद लेकर आप सेवन कर सकते हैं। वीडियो के अंत में बताए अनुसार निर्देशों का पालन करें। इस निर्देशों को पूरा अवश्य सुनें। जिसमें जो सावधानी बताई है इनका भी आपको पालन करना है। निर्देश अवश्य सुनें। नमो नमः मित्रों, मुद्राओं का प्रयोग करने से पूर्व ध्यान देने योग्य बातें अवश्य देखें। भोजन करने के तुरंत पश्चात कोई भी मुद्रा ना करें। चाय कॉफ़ी पीने के पश्चात भी मुद्राएं नहीं करनी चाहिए। केवल आपात स्थिति में यथा पेट दर्द, कान दर्द, उल्टी, हृदयघात, अस्थमा के दौरे के समय इस प्रकार का प्रयोग आप कर सकते हैं। नंबर 1। दाहिने हाथ की मुद्राएं शरीर के बाएं भाग को तथा बाएं हाथ की मुद्रा शरीर के दाहिने भाग को प्रभावित करती है। 2। शरीर के एक ही भाग में कष्ट हो तो उसके विपरीत भाग से संबंधित मुद्राएं एवं दूसरे हाथ से प्राण मुद्रा करनी चाहिए। प्राण मुद्रा हमारी जीवन शक्ति बढ़ाती है और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाती है। नंबर 3। एक साथ 2 मुद्राएं भी कर सकते हैं। नंबर 4। एक मुद्रा के तुरंत बाद दूसरी मुद्रा भी कर सकते हैं, परंतु विपरीत प्रभाव वाली ना हो। उदाहरण: ज्ञान एवं वायु मुद्रा, आकाश एवं शून्य मुद्रा, पृथ्वी एवं सूर्य मुद्रा, इंद्र एवं जलोधर नाशक मुद्रा। ये सभी मुद्राएं विपरीत प्रभाव वाली मुद्राएं हैं। नंबर 4। छोटे बच्चे एवं कमज़ोर व्यक्तियों के लिए आपात स्थिति में मुद्राएं बनाकर टेप भी लगा सकते हैं। देने योग्य छठी बातें। अधिकतर मुद्राएं चलते फिरते, उठते बैठते, बातें करते हुए भी कर सकते हैं, परंतु यदि मुद्राओं का अभ्यास बैठकर लंबे गहरे श्वास के साथ किया जाए तो लाभ जल्दी होता है। 7वीं ध्यान देने योग्य बातें। मुद्राएं करते समय किसी भी प्रकार की असहजता या किसी प्रकार का कष्ट अनुभव होने पर उस समय वह मुद्रा छोड़ देनी चाहिए।
आठवीं ध्यान देने योग्य बातें। किसी तत्व की उंगली के सिरे को अंगूठे के सिर से मिलाने पर वह तत्व सम हो जाता है, अर्थात आवश्यकता से अधिक है तो कम हो जाएगा एवं कम है तो ज़्यादा हो जाएगा। उस तत्व की अंगुली को अंगूठे के मूल में लगाकर ऊपर से अंगूठे से दबाने पर वह तत्व कम हो जाता है एवं तत्व की उंगली के मूल में अंगूठा लगाने से वह तत्व बढ़ जाता है।